हेलो दोस्तों। आज हम बात करेंगे हुंजा की, जो एक बेहद खूबसूरत जगह है। हुंजा पीओके के गिलगित बल्तिस्तान क्षेत्र में स्थित एक घाटी है। यहाँ की सबसे खास बात है यहाँ के लोगों की आयु और खूबसूरती। यहाँ के लोग औसतन लगभग 120 वर्ष तक जीवित रहते हैं और बेहद खूबसूरत भी होते हैं। यहाँ के लोग 60 वर्ष की उम्र में भी 30 वर्ष के दिखते हैं। पूरे विश्व के लोगों की औसत आयु दिन पे दिन घटती जा रही है। इसीलिए पश्चिमी देशों के लोग यहाँ का रहस्य जानने के लिए बेहद उत्सुक हैं। यहाँ की कुछ महिलाएं तो 60 वर्ष की आयु के बाद भी गर्भधारण कर सकती हैं। इन सब का मुख्य कारण है यहाँ की ताजी हवा और शुद्ध खाना।